निरापद नुहे कि खंडगिरी फ्लाईओवर ब्रिज मात्र 2.5 मास तले ब्रिज उपरे गाड़ी गड़ीथिला। एबे एक्सपेंशन जोड़ी फाटी लुहाछड़ बाहरी पड़िलानी। विपद रे हजार हजार गाड़ी और लोकों को जीवन। चुप होई बसिछंती एनएच कर्तृपक्ष। भुवनेश्वर खोर्धा आड़क जावाई ये फ्लाईओवर टी 3 मास तले उद्घाटन होता किंतु आज तार अवस्था देखंतु लुहा छड़ बाहरी पड़ी। लुहा छड़ बाहर गणमाध्यम एने खबर प्रकाश पाइबा परे एबे तुरंत युद्धकालीन भितर एनएचआई प्रतिनिधि माने आसिकी ताको काम करुचंती। जोड़े करेंगे वेल्डिंग आपण देखिपुंट वेल्डिंग छाड़ी जाइए एंगेल्ड वेल्डिंग गोटे गोटे जगह सब जगह छाड़ी जाइए। ब्रिज स्लाब जोड़े रे लगितबा लुहा प्लेट और लुहा छड़ एते उपरिया रहिछि जे गाड़ी जीवा आसीबा जोगु वेल्डिंग छाड़ी गलानी। शनिवार फ्लाईओवर उपरे गाड़ी यातायात को बंद करी ताली पक्का काम करुछि ठिका संस्था। ताली पक्का काम आहुरी विपद। भविष्य में जेकोसी अघटन घटिपारे। पूर्त विभाग पूर्वतन जंत्रीक मतरे एक्सपेंशन जॉइंट निर्माण पई गोटे निर्दिष्ट स्टैंडर्ड रहिछि। खंडगिरी फ्लाईओवर जोड़े सेही अनुजाई होई नाही। एटा निश्चित भाव में जदि यथाशीघ्र जदि निया न जाए कौन पदक्षेप ये दुर्घटना को एड़े हम ना। ताली पक्का काम यापाई कदापि समीचीन नुह। बर्तमान आमर दायित्व होची आमे प्रतिटा एक्सपेंशन जॉइंट को बर्तमान टेस्ट करिबा। खंडगिरी फ्लाईओवर उपरे गाड़ी जीवा आसीबा आरंभ हेबा दिन ठारू साधारण जनता निरापद मळु नहंती। साधारण स्कूटरटीए फ्लाईओवर जोड़े स्थान दे गला बेले उच्च शब्द हेउची जहाकी अन्य फ्लाईओवर रे हुए नाही। ब्रिज उपरे गला बेले भय लागुथबा साधारण लोक कहिसंती। गाड़ी गला बेलू राति साउंड बहुत जोर होउची। एमिति कोनोसी फ्लाईओवर रे गाड़ी गले होउनी जे तापरे एबे मध्य काम उद्घाटन सैलानी जो फटा मोटा एमती सब हेची पर्यंत काम कम्प्लीट हे ना। तरबरिया हेले सुधा तो कामटा तो जमी हो तरबरिया हेले भी तो किसी हेनी असुविधा हेनी। गोटा घरटा आम करुचे तरबरिया कर पिलरटा ठीक थी घर छाता तो निश्चय स्ट्रंग रहा। एनएच वाला जगा रखा करी जो जेई स्टाफ आकु करवा कथा सी ढिला दे काम जिते जॉइंट पिलर अच्छी से बाड़े हुए गाड़ी। साधारण जनता कोटी कोटी टंकार टिकस अर्थरे एनएच कर्तृपक्ष फ्लाईओवर निर्माण करिसंती। निम्न मानर काम जोगु वर्षे पुरीनी ब्रिज रे फाट हेलानी अथच एनएच कर्तृपक्षक निघा नाही। एबे ठिका संस्थार प्रतिनिधि कहिसंती एहाको वेल्डिंग करी पुणी थरे कंक्रीट कर दिया जिवो। अभी जो है इसको बेकार मार के ये कंक्रीट निकाल देगा। कंक्रीट निकालने के बाद ये जो स्टील है इसको स्टील के साथ जो छत का स्टील है उसको वेल्डिंग करेगा। उसको वेल्डिंग करने के बाद इसको कंक्रीट कर देगा हम लोग। तो टूटा है कहीं पर लोड गाड़ी गया उसमें ज़्यादा लोड गया इसलिए टूट गया। काम निम्न मानर निर्माण आरंभरू ठिकादार दायित्व दे दे चुप बसी पड़ुची एनएचआई। एबे चली ताली पक्का ए ताली पक्का काम आगो को कौन सी विपद आणबनी तो। खंडगिरी फ्लाईओवर कैमरामैन पद्मलोचन साहू दुर्गा प्रसाद षडंगी नंदीघोष टीवी।